हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आखिर क्यों कभी कभी हमारे नाखूनों से भी चिड़िया की मौत हो जाती है। जब भी हम नाखून काटते हैं तो उसे हम कहीं भी फेंक देते हैं, जैसे डस्टबिन या घर के बाहर की खुली जगह। अगर घर के बाहर पड़ी हुई खाने की चीज़ें वह चिड़िया उसे खा रही हो तो हमारे काटे हुए नाखून उस खाने में चिपक जाते हैं, जिस कारण हमारे नाखून उनके गले में फंस जाते हैं व उनकी मौत हो जाती है। इसके लिए एक सरल सा उपाय है कि जब भी हम हमारे नाखून काटें तो उसे खुली जगह में ना फेंक कर हमारे घर के बाथरूम या टॉयलेट में डाल दें। तो फ्रेंड्स, यही इस समस्या का एकमात्र हल हो सकता है। तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, कमेंट में ज़रूर लिखें।